ये स्कॉर्पियो S5, इसमें डोजिंग पंप काम नहीं कर रहा था। हमने इसको क्लीन किया, हम लोग साफ़ करके इसको लगाएं। फिर से देखिए इसमें कितना कचरा है, ये भी हम लोग पूरा क्लीन किए। इसको क्लीन किए पूरा पूरा साफ़, अच्छी तरह से साफ़ किए हम लोग। फिर इंजेक्टर ब्लॉकेट था, इसमें यूरिया जम गया था। फिर इसको गर्म पानी में हम लोग यूरिया को क्लीन किए। क्लीन करके फिर से गाड़ी पे हम लोग लगाएं।